सरसब्ज इस गुलजार के ये फूल ये अतार के सरसब्ज इस गुलजार के ये फूल ये अतार के मुर्दा दिलों को दे जिला हादी है तलबगार के मुर्दा दिलों को दे जिला हादी उस्ताजुल असातिज़ा होगा, गाड़ी उसकी गियर में होगी ना, अल्लाह ताला फरमाता है व्हाट इज ताला, ताला तो तिजोरी पे लगता है यार। शायद 99.9 ताला नहीं बोलते, यारे बद बदतर अज मारे बद, बुरा दोस्त जो है ना ये बुरे सांप से भी बदतर है, बदतर है, बदतर है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यदिल मुरसलीन أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بابا میرا نام یوسف سلیم ہے اور مدنی چینل میں بطور خادم حاضر ہوتا ہوں اور کوشش کرتا ہوں کہ یہاں پر کچھ نہ کچھ وقت گزاروں کاش آپ کی اس دعا کا کوئی حصہ حاصل کر سکوں کہ مدنی چینل کے لیے جو ساتھ دے اتار کا اس پہ ہو رحمت خدا کی اور کرم سرکار کا آپ دعا فرمائیے گا ماشاءاللہ بابا میرا سوال یہ ہے کہ اکثر مشاہدہ یہاں پر ہوا ہے کہ ہم اپنی ادارے کے بارے میں کچھ غلط کانسیپٹ باہر بتاتے ہیں جس کی وجہ سے حالانکہ وہ کمزوری ہمارے چینل میں ہو یا نہ ہو لیکن جو ہے وہ ہم باہر بیان کرتے ہیں اور جس کی وجہ سے نقصان ہوتا ہے تو اس کے بارے میں آپ کیا ارشاد فرمائیں ایسی بات کرنا جس سے نقصان ہوتا ہو تو ظاہر ہے کہ تو اچھے بچے گھر کی بات باہر نہیں کیا کرتے نادانی ہے ظاہر کہ اپنے پاؤں پہ کلاڑا مارنا ہے تو جو بھی کرتے ہیں سب ان کو نہیں کرنا چاہیے بلکہ ذرا ویسے بھی عیب چھپانا چاہیے عیب ہے بھی تو جھوٹ بھی نہ بولے دھوکا بھی نہ دے بدگمانی تہمت اس سے بھی بچے تو جہاں نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہو ایسی بات ہرگز باہر نہ کی جائے زمانے بھر کا یہ قاعدہ ہے کہ جس کا کھانا اسی کا گانا لیکن ہم جس کا کھائیں اسی کہ جڑے کھودیں یہ تو اچھی بات نہیں ہے بعض صورتوں میں یہ گناہ بھری بات بھی ہو جائے گی اگر ہماری دل آزاری ہوتی ہو چینل میں یا ہم جو اپنے ایچ او ڈی سے یا ہمارے نگران سے توقع رکھتے ہیں وہ پوری نہیں ہوتی تو پھر ہم باہر بھی لوگوں سے بات کرتے ہیں کہ یار مدنی چینل میں آنے کی ضرورت نہیں ہے یا تو یہ یہ مسائل ہوتے ہیں تو پھر کہنے کی اجازت ہے پھر تو ممانعت اور سخت ہو جائے گی نا اب یہ کہ مجھے مطلب گوشت ہضم نہیں ہوتا ٹھیک ہے نا تو اب میں گوشت کی مخالفت شروع کر دوں گوشت نہیں کھایا کرو میدا تباہ ہو جاتا ہے میں ہوں نا گوشت کھایا تو یوں ہو گیا تو یوں ہو گیا تو ظاہر ہے میرے لیے پاگل کھانے کا کوئی بیرک ڈھونڈیں گے تو اسی طرح جس کو یہ موافق نہیں آیا مدنی چینل کہ یوں ہوا نہیں یوں ہوا تو اسی کے لیے کوئی بیرک ڈھونڈا جائے گا سمجھے کہ یہ 300 آدمیوں کو معافی آ رہا ہے تجھے ہی معافی نہیں آیا تو لگتا ہے تیری کوئی بھول ہے یار تو ایک ہی بات ہوتی ہے کسی کے لیے قابل قبول ہوتی ہے کسی کو نہیں سمجھ میں آتی تو ذہنی ہم آہنگی نہیں ہو پاتی تو اس میں یہ کہ آدمی چپ چاپ اگر جانا ہے چپ چاپ چلا جائے بلکہ اگر سچی بات ہے کہ نکال بھی دیا جائے تو بھی مدنی چینل کی مخالفت کرنا
یہ ظاہر ہے کہ دعوت اسلامی کی مخالفت اور سنیوں کے ایک ادارے کی مخالفت ہے. ویسے ہی کتنا معاملہ ٹف ہے آج کل, طرح طرح سے دین پر حملے ہو رہے ہیں, سنیت پر آئے دن مطلب طرح طرح کے حملے کیے جا رہے ہیں. اب ایسی صورت میں صرف اپنے کو بدعظمی ہو گئی اور ہم دعوت اسلامی کے اس عظیم الشان ادارے کو جو الیکٹرانک مبلغ ہے ہمارا اور پوری دنیا میں الحمدللہ سنتوں کی خدمت بجا لا رہا ہے اور نہ جانے کتنے غیر مسلموں کو اس نے مسلمان کیا مدنی چینل نے, اب ایسے ادارے کو اپنی انا کی وجہ سے ہم مطلب برا بلا گئے. بلکہ اگر غلط فہمی میں بھی ہم کو نکال دیا, ظلم بھی ہوا ہے اللہ نہ کرے, تب بھی میں سمجھتا ہوں کہ صبر ہی کیا جائے کہ اگر ظلم ہوا ہوگا تو اس کی وجہ سے ہوا ہوگا, اس کی وجہ سے ہوا ہوگا, میری وجہ سے ہوا ہوگا. اس پہ مدنی چینل کا کیا قصور, ایک فرد ہی تو ملوث ہے یا دو تین افراد ملوث ہیں جن کی وجہ سے آپ پر ظلم ہوا, مگر دعوت اسلامی تو اپنی جگہ پر وہ تو کھڑی ہے نا, مدنی چینل تو اپنی جگہ پر کھڑا ہے کہ وہ تو کسی فرد کا نام تو ہے ہی نہیں, یہ تو دین کی خدمت کا ادارہ ہے. جو برے ہیں وہ برے ہیں, اب بروں کو بھی اگر بھلائی سے یاد کریں گے تو انشاءاللہ اس پر بھی ثواب ملے گا, اور یہ بھی قرآن کریم پر اگر عمل کی صورت میں اگر ایسا ہو جائے, ادفع باللتی ہی احسن, اے سننے والے برائی کو بھلائی سے ٹال, تو قرآن ہی ہے. اور جہاں پورا ادارہ ڈیمیج ہو رہا ہے وہ دعوت اسلامی جیسا کوئی ادارہ نہیں ہے, تو ان مانو کر واحد ادارہ ہے, اسی کو ہم داؤ پر لگا دیں. ٹھیک ہے ہمیں تکلیف ہوئی لیکن ہم دعوت اسلامی کو داؤ پر نہ لگائیں, خود سہ لیں اپنے اوپر لے لیں, اسی میں عافیت صبر کریں گے تو اجر ملے گا. اور یہ عوام میں اگر آپ بولیں گے تو آپ کی مصیبت کون سی دور ہو جائے گی, کون سا آپ کو مطلب ہار پہنا کر ہیرو بنا کر لے آئیں گے, مزید نفرتیں ہی بڑھیں گی. تو جب حاصل بھی نہیں ہے تو اس لیے وہ ادارے کو تو بدنام کرانا چاہیے. اس بندے کی بھی اگر اس طرح مطلب برائی کریں گے جس میں کوئی شرعی مصلحت نہیں ہے تو پھر غیبت, اگر واقعی اس نے ظلم کیا تب بھی غیبت تو ہے, غیبت خود گناہ کبیرہ. اس میں بسا اوقات جیسا ہوتا ہے کہ میں اگر ایچ او ڈی ہوں یا میں اگر کسی عہدے پر ہوں, اس عہدے پر اور کوئی نہ آ جائے, اس وجہ سے جو ہے میں مس غلط باتیں جو ہے وہ آگے فارورڈ کر رہا ہوں. یہ اور بھی اس میں ہلاکت خیزی میں اضافہ ہوگا اس طرح کہ اپنے ذاتی مفاد کی خاطر, سیدھا سیدھا ذاتی مفاد ہے اس کا کہ یہ کر رہا ہے اس طرح, معاذ اللہ توبہ کرنی چاہیے. اصل میں یہاں تربیت کی بہت کمی ہوتی ہے اور عموماً اس طرح کے کاموں میں نفس و شیطان کا بہت زیادہ دخل ہوتا ہے اور آدمی اپنی انانیت, اپنی سیکیورٹی کے لیے, اپنے تحفظ کے لیے کئیوں کو داؤ پہ لگانے کے لیے وہ میدان میں آ جاتا ہے. دوسرا یہ میں ایک بات عرض کر دوں کہ یہ تم جیسے ابھی مدنی چینل والوں کا مدنی مذاکرہ ہے, کچھ نہ کچھ تجربات آپ کو بھی ہیں کہ مدنی چینل چھوڑ کر اسلام آباد گئے مگر دوبارہ مدنی چینل ہی میں آئے. اب آپ میں سے کوئی ایسا ہو جو مدنی چینل چھوڑ کر جائے یا کسی بھی وجہ سے مدنی چینل سے اس کی فراغت ہو گئی, اب باہر جا کر مدنی چینل کے بارے میں اور عملے کے بارے میں ایسی بات کرنا کہ بعد میں آنے میں آپ کے پاؤں بھاری پڑ جائیں کہ یار اب میں کس منہ سے واپس جاؤں, میں نے تو یوں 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 کر دیا, میں تو ایسا ایسا بولا تھا, جن ذمہ داران کے خلاف بولا تھا آج تو وہی ذمہ دار بیٹھے ہوئے ہیں, انہیں کے ساتھ فیس کرنا پڑے گا, انہیں سے ساری بات چیت کرنی پڑے گی, تو اب کیا ہوگا؟ پھر جن کو آپ نے ان لوگوں کی مخالفت کی وہ کل آپ کو پوچھیں گے کہ کیا ہوا, سب صحیح ہو گئے تھے یا تمہاری غلط فہمی تھی؟ تو یہ بعد میں پچھتانے سے اچھا نہیں ہے کہ آدمی شروع میں ہی احتیاط کرے اور بلا اجازت شرعی, بلا مصلحت شرعی کوئی ایسی بات اپنی زبان پہ لائی نہیں, کیونکہ عموماً ایسے موقع پر کوئی شخص اپنی غلطی نہیں بتاتا کہ مجھ سے کیا غلطی ہوئی تھی جس کی وجہ سے میرے بارے میں یہ فیصلہ کیا گیا. تو ایسے حالات کے اندر واقعی روزگار چلا جاتا ہے یا کوئی اتنی مطلب سالوں کے بعد وقت کام کیا ہوا ہوتا ہے اور کسی وجہ سے نہیں مطلب کہ وہ ترقی بن پاتی, تو صدمہ ہونا یا اس طرح کی چیزیں ہونا اپنی جگہ پر ہے, لیکن اس میں اپنے آپ کو سنبھالنے کی وہ ضرورت ہوتی ہے کہ کہیں ہماری وجہ سے گناہوں کا دروازہ کھل نہ جائے اور کوئی بہت بڑا اسلام اور مسلک اور سنیت کو کوئی بڑا نقصان نہ ہو جائے کہ انسانوں کے میں پھنس جاؤں. اس میں اللہ تعالی ہم کو صبر ہی عطا فرمائے.
अरे ये इतना नहीं सोचते कि यार, देखे इतने सारे साईं भाई काम कर रहे हैं और बाज वो साईं भाई हैं कि जो शुरू से अब तक चले आ रहे हैं, आखिर इनको कोई बुराई क्यों नहीं पूछी यार? तो कुछ अपना भी तो कसूर होता होगा, अपनी जबानी बेतियातियाँ बाज़ अवकात बंदे को मतलब यानी कि डबो देती हैं। अब जैसे ये शहजाद भाई हैं, मैं इनको जब मदनी चैनल शुरू हुआ ना, ये तब से हैं ना आपके सामने ही हैं लगे, तो इन्होंने कुछ एहतियातें की होंगी, कोई ऐसा मतलब लोगों के दिलों में वो अपना मकाम बनाया होगा कि आज मतलब ये अभी तक चल रहे हैं। ये जाहिद भाई माशाल्लाह मेहंदी नहीं लगाते थे जब से हैं ये, है ना, मेहंदी अब लगानी शुरू की, पहले लगाते थे अब लगानी शुरू की है ना, बरसों हो गए ये लगे हुए। तो ना ये शहजाद की मैंने कभी शिकायत सुनी, ना जाहिद की शिकायत सुनी, आज तक तो नहीं सुनी मैंने। इसी तरह और भी अगर मैं गौर करने लगूंगा तो ये इनको बरसों से देख रहा हूँ, इनको देख रहा हूँ, और कई है जो असद तो माशाल्लाह मतलब यानी कि अफ्रीका भी हुआ है, इनकी कभी शिकायत नहीं सुनी, ये भी बहुत सीनियर है। जब चैनल नहीं था तब से असद भाई पापा, हाँ ये तो माशाल्लाह, ये पैदा ही दावत इस्लामी में हुए हूँ। हाँ इनके वालिद साहब हमारे मतलब बहुत करीबी ईसाई भाइयों में से कह सकते हैं, ये गुलजार हबीब के दौर में जब थोड़े थोड़े होते थे ना, ये तब के इनके वालिद साहब हैं, और इनके ये पैदा ही दावत इस्लामी के बाद हुए। कितनी उम्र है आपकी? 82 और दावत इस्लामी तकरीबन 80, और वालिद साहब उस वक्त भी माहौल में होंगे, 81 में आ गए थे ना, ये दावत इस्लामी की प्रोडक्ट पैदावार है। जब से आए तब से हैं अल्हम्दुलिल्लाह, कभी गए नहीं है दावत इस्लामी छोड़ गए। इसी तरह और भी कई अल्ताफ, कितने साल हुआ आपको? अकबर भाई मदनी, अल्ताफ मदनी, कितने कितने साल हो गए? 7 साल हो गए दोनों को, 7-7 साल, तो ये लगे हुए ना यार। आपको साल भर में फरागत मिल गई तो क्यों मिल गई यार? आपका भी तो कसूर होगा। जब मदनी चैनल शुरू हुआ था तो उस वक्त हमारे अमजद भाई होते थे, अमजद भाई हमारे CCTV में उस वक्त होते थे, और अमजद भाई उस वक्त MCR में आ गए थे, वो मदनी चैनल चलाने का जो निज़ाम था, और वो है, और आज भी शुरू जितनी उम्र मदनी चैनल की है उतनी उम्र अमजद भाई की भी है, इतनी उम्र शहजाद की भी है, इतनी उम्र शहजाद, शहजाद भाई हमारे सीनियर, मैं नहीं जानता। हाँ भाई ये सब शुरू के जिनके आप नाम ले रहे हैं, हसमुख भी है और मतलब बहुत ही अलग है, मदीना मदीना है लगे हुए, तो इसलिए गुस्से वाला होगा, चिड़चिड़ापन, झाड़ ताड़ और रफ टॉकिंग वाला नहीं, पापा ने मतलब अपना मकाम नहीं बना। आपको शहजाद भी याद होंगे और शहजाद की नीयतें भी याद होंगी पापा, भूलते हो? हाँ तो यूँ बहुत कुछ है, तो सारे अल्हम्दुलिल्लाह हैं अभी तक, और नसीब खुश नसीब है वो इस्लामी भाई जिनको पापा ने अभी तक याद रखा हुआ है। मैं मुझे इनसे उम्मीद है कि आज नहीं तो इंशाल्लाह कल ये जो अपनी कमजोरियां इनकी है, नज़र आती हैं ज़ाहरी, वो भी इंशाल्लाह दूर हो जाएंगी इंशाल्लाह, और दावत इस्लामी के मदनी कामों में मज़ीद बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे। हमारे अपने मेरे तो बच्चे ही हैं ना सब यार, मैं मुझे तो पापा ही बोलते हैं ना। अल्लाह हम सबको इस्तेकामत दे। देखो अल्लाह ना करे मदनी चैनल से कोई 19-20 हो जाए, छुट्टी हो भी जाए, मेरी दावत इस्लामी को मत छोड़ना और मुझे मत छोड़ना, ठीक है ना? क्योंकि वो मदनी चैनल ये आपकी जॉब है यार, जहाँ जब तक दाना पानी है यार रहे, दाना पानी खलास हो गया कहीं और चले गए, दावत इस्लामी तो मरकर भी छोड़ने वाली है नहीं इंशाअल्लाह, इसके बगैर पनाह कहाँ मिलेगी यार दूसरी जगह। अब हमारे बहुत सीनियर एक इस्लामी भाई अगर यहाँ हो, पता नहीं मुझे, जावेद भाई, जावेद ये जब आए थे इन इन इनकी इन इनकी तब्दीली भी नुमाया तब्दीली है, ज़्यादा तो करवाने ये बिल्कुल जावेद बिल्कुल हाँ मॉडर्न आए थे, और माशाल्लाह आज दावत इस्लामी के इस मदनी चैनल की बरकत से सुन्नतों के पेकर मदनी मदनी चैनल के अलावा भी मामे में होते हैं माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह इस्तेकामत नसीब। ताहिर भाई हैं, बहुत सारे इस्लाम है जो शुरू से, पापा ने बहुत खूबसूरत बात की, बहुत लॉजिकल बात की ना, कि शुरू से लेकर अब तक जो हैं और नहीं गए, तो आखिर ऐसा क्या है यार, अकली दलील है। जो मतलब गया इसका मतलब कुछ उसका कसूर जरूर है जिसकी वजह से उसको जाना पड़ गया, वापस भी आए। अल्हम्दुलिल्लाह निगाने शुरा भी फरमा रहे थे, तो तकरीबन
एक अंदाज़ा है पिछले 3-4 महीने में 3 से 4 इस्लामी भाई ऐसे हैं कि जिन्होंने दोबारा दरख्वास्त दी, और जो भाई साहब जब ये फरमा रहे थे तो उस वक्त भी यही देखा गया कि इनके जाने की वजह क्या थी। कोई अगर ऐसा प्रॉब्लम नहीं था कि कोई अखलाकी प्रॉब्लम हो या कोई और इस तरह का मामला हो, तो अल्हम्दुलिल्लाह उनको वापस ले भी लिया गया। صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد। मदनी चैनल के हवाले से एक खुशखबरी आपको देनी थी। अल्हम्दुलिल्लाह एक और तरक्की की तरफ कदम बढ़ा है। आपसे दुआ भी चाहिए कि अमेरिका में मदनी चैनल जो है वो हमारा फ्री टू एयर यानी सैटेलाइट के जरिए हम जा रहे थे। जिसको भी मदनी चैनल देखना था उसको एक डिश लगानी पड़ती थी, तकरीबन $250 से $300 का खर्चा करना पड़ता था, और ये एक बड़ा मुश्किल अमर था कि किसी को राज़ी करना कि आप अलग से एक डिश लगाएं। लेकिन एक ऐसा नेटवर्क जो तकरीबन हर घर में मौजूद है, उसमें हम बड़े अरसे से कोशिश कर रहे थे कि हम उस नेटवर्क में चले जाएं। अल्हम्दुलिल्लाह अब हमें इजाज़त मिल गई है और उम्मीद है, बस आप दुआ कर दें। उन्होंने हमसे 26 दिन मांगे हैं, और अगर कुछ और कम दिन हो जाए तो माह रमज़ान हमारा जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो जाए, 1,00,000 घरों में वो चैनल जा रहा है। वो एशियन लोग हैं जिनके घरों में जा रहा है, और 1,00,000 घर में अगर 3-3, 4-4 अफराद हैं तो इतने व्यूअर, और सुना है कि घर वालों ने फिर 2-2, 3-3 घरों को कनेक्शन दिया होता है। वो सबसे बड़ा अमेरिका का नेटवर्क है। और पापा एक और उसमें थोड़ी सी मुश्किल ये है कि तकरीबन हमारे चैनल के इस्लामी भाइयों को भी अंदाज़ा हो कि अखराजात किस तरह होते हैं। $60,000 माहाना इसकी फ़ीस होगी, तकरीबन पाकिस्तानी 65,00,000 रुपये माहाना हमें देने पड़ेंगे हम अगर इस नेटवर्क के अंदर जाना चाहते हैं। लेकिन हमने अभी आई सब से मशवरा किया है, हम आगे बढ़ रहे हैं। आप दुआ कर दें, अमाउंट बहुत बड़ी है, माहाना इतने पैसे करने हैं, दुआ करें कि वो पैसे भी हो जाएं, ये कनेक्शन भी हमें मिल जाए, और इसकी बरकतों से अमेरिका में हम इतनी बड़ी तादाद में घरों में पहुंच जाएंगे इंशाल्लाह। 26 दिन यानी 25 जमा 1, बोले ही 26 दिन है, कमाल है। 26 दिन ही कहें, हम उनसे कम करवाने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन उन्होंने 26 दिन ही कहें, 26 ना चले, कम होने चाहिए, हमने 12 हो जाए दिन अल्लाह करे, रमजान शुरू हो जाए और हमारा चैनल भी शुरू हो जाए, इस कोशिश में अब दुआ करें। अल्लाह करे, अल्लाह करे। हमारे यहाँ ये 26, 41, ये तो अंग्रेज कंपनी है जिन्होंने 26 दिन का है, हमारी तरह मगर हमें ना मंजूर है ना 26, हमें ना मंजूर है, मंजूर है, हाँ मंजूर है, मंजूर नहीं रमजान, नहीं नहीं 26 के सदके में ये आगे पीछे जो भी करना है मंजूर है, 26 तो मंजूर ही मंजूर है, 26 माइनस कुछ करके 26 लिख देंगे, हमें रमजान के 26 दिन चाहिए चैनल के, 4 रमजान तक पुराना मंगेगनो त्रिपुरा नहीं, वो चैनल हमें रमजान तो 30 दिन इंशाल्लाह अल्लाह ताला अता फरमाए, हम ये कह रहे हैं 26 कह रहे हैं ना, 30 दिन अल्लाह ताला 30 दिन में देने पर कादिर है पूरा इंशाल्लाह। आप हाथ उठा दें पापा, आप हाथ उठा दें, आसानी हो जाए, कॉन्ट्रैक्ट हम साइन करने जा रहे हैं कि ये पैसे भी हो जाए, क्योंकि अभी उनको 6 महीने के एडवांस देने, यूके वाले पीछे बैठे हुए आज ये बेचारे की हालत खराब थी, हो गए ना इनके यहाँ भी, हो गया ये कि इनके यहाँ तो इनके यहाँ होने के बाद जब सिस्टम जो आप फरमा रहे जी वो हुआ जब ही माशाल्लाह घर घर में माशाल्लाह जो धूम पड़ी है वो वहां नहीं हो रहा था अमेरिका में, अब वहां हो रहा है, और वो 6 महीने के पापा एडवांस पैसे मांग रहे हैं, यानी 3,60,00,000 रुपए पहले देने हैं, तकरीबन 4.25 करोड़ हो जाएंगे पापा, बस हाथ दुआ कर रहे हैं। आप पापा से ये बातें कर रहे हो? नहीं, पापा से दुआ के लिए कर रहा हूँ, ये सारी अमाउंट भी दे रहे हो, दुआ भी करवा रहे हो अमाउंट में, पापा तू पाड़ी दो कंपटी, पापा यहाँ तो पाड़ी दे बस, या अल्लाह प्यारे हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का वास्ता, माह रमजान का सदका हमारी बेहिसाब मगफिरत फरमा, हमें खैर आफियत के साथ माह रमज़ान से मिला दे, और माह रमज़ान का एहतराम भी नसीब फरमा, कोई लम्हा तेरी याद के बगैर हमारा ना गुजरे, आमीन। या अल्लाह हमारा मदनी चैनल अमेरिका में भी जिस तरह की तरकीब बन रही है तो इस तरह तरकीब बन जाए, और कोई सस्ताई भी हो जाए, आसानी हो जाए, इसी तरह दुनिया भर में या अल्लाह मदनी चैनल आम हो जाए। ऐ रब्बे बेनियाज, तुझे यकीनन कोई हाजत नहीं है, हमें हाजत है कि हम तेरे दीन की खिदमत करें, नेकी की दावत काम करें, या अल्लाह ये काम हमारा काश जल्दी हो जाए। रमजान मुबारक का पूरा महीना अगर हमें ये खिदमत नसीब हो जाए तो ये तेरी इनायत होगी, पूरा माह रमज़ान काश
अमेरिका में भी सुन्नतों की धुमें बजती रहे मदनी चैनल के जरिए। ऐ मेरे मालिक, मुसलमानों को जालिम कुफार के जुल्मों सितम से नजात अता फरमा। मेरे मालिक, मुसलमानों को कुफार नाहंचार पर गलबा अता फरमा। इलाहा आलमीन, मुसलमानों को गलबा अता फरमा, मुसलमानों को गलबा अता फरमा। आमीन बजाह नबी जल अमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वाली वसल्लम सल्लल्लाहु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। व अलैकुमुस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। प्यारे बाबा जान, जैसे मस्जिद से जब अजान होती है या नमाज का वक्त होता है तो हमारा अमला या इस्लामी भाई बाहर की तरफ जाते हैं वक्फा करने के लिए। इसी में बाज़ का जब मस्जिद में कोई सिलसिला वगैरह होता है तो उसमें जैसे कैमरा वगैरह या दरी या जो उसका जो सामान वगैरह होता है, बाज़ का जैसे मगरिब का जो सिलसिला होता है मगरिब के वक्त, मगरिब में इसका अख्तिताम होता है, तो अजान होते ही वो कैमरा मैन वगैरह सामान उठा कर वो जा रहे होते हैं। तो इसमें दो चीज़ें, अगर वो सामान उठा के ना जाएँ, मस्जिद में पड़ा रहता है, जो दरी पड़ी रहती है तो उसमें माहौल एक अजीब माहौल नज़र आता है। नमाज के वक्त में वो दरियाँ, वो कालीन, वो तकिया वगैरह सब उसी तरह रखे होते हैं, तो नमाज के दौरान वो मस्जिद में एक अजीब माहौल नज़र आता है। और अगर वो सामान उठा के जाते हैं तो बाज़ इसमें ये ख़तरा होता है कि अगर वो सामान जाके जमा करवाएंगे तो उसमें इनकी जमात जाने का ख़तरा है। तो आप इसमें इरशाद फरमाएं, इसमें क्या एहतियात करनी चाहिए, क्या अजीब सा माहौल होता है पापा? इसमें सामान बिखरा बिखर रखा रहता है, इसमें बेहतियाती होती है। अगर सफों कतवे सफ की सूरत नहीं बनती तो वैसे भी तो बड़ी रातों में और ये कैमरे वगैरह होते हैं, नमाजें भी पढ़ी जाती हैं, बारहा हमारी नमाजें बराह रास्त दिखाई गई हैं चैनल्स पर, उस वक्त भी ऐसा होता रहा है। कतवे सफ ना हो ये मुमकिन है, कैमरा उठाकर ऐसी जगह रख दिया जहाँ से इसको कोई नुकसान ना पहुँचे, खुद ही कैमरामैन की जिम्मेदारी है उसको, ये रख दिया ऐसी जगह ये सुतूनों के बीच में यह सफ नहीं बनेगी, और वहीं इसने अपनी निश्चित नमाज करी भी सामने, कैमरा उसके सामने रहेगा तो नमाज वहीं पढ़ ले वो, तो ये मुमकिन तो है। जमात तो नहीं छोड़नी चाहिए, हमने तो ये तरकीबें तो बनाई भी थी और चल भी रही हैं, शायद ये कैमरा सेट करके नमाज पढ़ लो, तो ये पढ़ते हैं नमाजें जमात से और कैमरा सेट होता है, ये तो करना पड़ेगा। गांव तक किए अगर तशरीफ फरमाएं तो भले रहें, क्या रहे, जबकि वो कत्ते हुए सफ का बाइस ना बनते हो। अमूमन जो मुनाजात इफ्तार होती है ना, इसमें ऐसा होता है तो ये मेहराब के पास जो है ये कैमरे में मेरे जो भी लाइटें होती हैं दरियां और ये वो वहाँ पर लगी भी रहें और नमाज जो थोड़ी और थोड़ी उस तरफ हो जाए तो कोई हरज नहीं है। कोई ऐसा उसमें हरज ना होता हो तो वैसे जमात तो वाजिब है, और ऐसा चैनल तो दुनिया में एक ही है ना जो अपने मतलब देने का ईसाई भाइयों को, अपने जो भी अजीर हैं उनको नमाज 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 कह रहा है, बाकी तो खुदा जाने दूसरे चैनल्स में क्या होता होगा, अपने को तो गवारा ही नहीं है कि भले चलो कोई सीन अगर जाता है तो चला जाए, जमात नहीं जानी चाहिए हमारे किसी ईसाई भाई की। हमने तो जब दीन की खिदमत के लिए एक चैनल शुरू किया है तो अपने आदमियों को हम नमाज से रोकेंगे तो ये कहाँ से चलेगा, कैसे जमेगा नहीं ना, क्योंकि सब अल्लाह की रजा के लिए जब काम करना है तो नमाज से बढ़कर भी कौन सा काम है यार जिसमें अल्लाह की रजा हो, फर्ज अव्वल है जमात से नमाज। तो सारे जितने भी हमारे मदनी चैनल का मिला है या नहीं है जो भी है, सर हर मुसलमान को बात जमात नमाज पढ़नी है जब तक शरीयत तर्क जमात की इजाजत ना दे दे। والله تعالى اعلم ورسوله اعلم عز وجل صلى الله تعالى عليه واله وسلم صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته پیارے بچن وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته پیارے بچن میرا نام محمد ناصر عطاری ہے مدنی چینل کے ٹرانسلیشن ڈپارٹمنٹ کا ذمہ دار ہوں تحدیث نعمت کے طور پہ یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ پچھلے سال رمضان شریف میں ہی آپ کی ولادت کے دن ہی میرے مدنی بندے کی ولادت ہوئی تھی
माशाल्लाह आपने लाइव ट्रांसमिशन में मदनी मुजाकरे में ही उसका नाम भी दिया था, उसके लिए मशकूर हूँ। उस टाइम में तंजीमी तौर पर कोई जिम्मेदारी नहीं थी, फिर भी आपने उसका नाम अता फरमाया था। इसके अलावा आपने मदनी काफले की नियत मुझसे ज़रूर करवाई थी, तो अल्हम्दुलिल्लाह या जबर आ गई ना मदनी फीस। जी हाँ, फिर ये नहीं कि फिर ये बोला कि मैं भी नहीं जाता। अल्हम्दुलिल्लाह 10 माह के मदनी काफले में तो मैं सफ़र कर चुका हूँ बापा, अल्हम्दुलिल्लाह 10 माह के मदनी काफले में जब से अब तक सफ़र कर चुका हूँ। हर महीने 3 दिन, दो महीनों के मदनी काफलों में सफर मैं नहीं कर सका, इंशाल्लाह उसकी भी मैं कजा करूंगा। हर महीने 3 दिन के हिसाब से? जी जी जी, 3 दिन के हिसाब से। बापा अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मजा आ रहा है मदनी काफलों में सफर करने में, बहुत बरकतें मिल रही हैं। इसी हवाले से एक सवाल ये करना था कि दो महीने क्यों बाकी है फिर? इंशाल्लाह मजा आ रहा है तो बापा, ये जान दी हुई उसी की थी इंशाल्लाह। हक तो ये है कि हक अदा ना हुआ, अब तो फॉरएवर इंशाल्लाह, इंशाल्लाह बापा। हमारी मदनी चैनल की जो मजलिस है उसकी तरफ से अजीरों को हर माह मदनी काफले में सफ़र करने की इजाज़त होती है, मगर बहुत से इस्लामी भाई जो है वो किसी वजह से सफ़र नहीं करते या नहीं कर पाते, तो उसके लिए कोई तरीक़े का इरशाद फरमा दीजिए कि उनका जहन बन जाए या किस तरीके से उनकी जहन साजी की जाए कि वो भी इस मदनी काफले में सफ़र करें और ढेरों नेकियाँ कमाएँ। आप जो फरमा रहे हैं ना, बहुत मज़ा आ रहा है, ये भी एक तरगीब का हिस्सा बन सकती है। अल्हम्दुलिल्लाह मदनी काफिला तो ज़रूरी है, इसमें अपने किरदार की इस्लाह होती है और एक वक्त मिलता है अपनी आखिरत के बारे में गौर व फिक्र करने का, ऐसा माहौल मिलता है। तो ये 3 दिन अगर हर महीने सफ़र हो जाए ना, तो मैं समझता हूँ कि बैटरी चार्ज होती रहेगी। 27 दिन आपके पापा, हर महीने मेरी अब नीयत है सफ़र करने की ज़िंदगी भर इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। दुआ फरमाइए, अल्लाह ताला आसानी फरमाए। السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیر ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ کہ 3 دن ہر مہینے سفر کی ترکیب رکھیے مہربانی کر کے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام محمد اعجاز عطاری ہے اور میرا شعبہ امیر اہل سنت سے تعلق ہے۔ میرا آپ کی بارگاہ میں یہ سوال ہے کہ چمچ اور کانٹے سے کھانا کیا یہ نصارہ کا طریقہ ہے؟ اگر ہے تو کیا وجہ ہے اس دور میں؟ داڑھی منڈانا مجوسیوں کا طریقہ ہے تو کیا وجہ ہے؟ حدیث پاک میں ہے، حدیث پاک میں اس کی نشاندہی کی گئی۔ تو اسی طرح چھری سے کھانے کی بھی احادیث میں صراحت موجود ہے، چھری کانٹے کا یاد نہیں آ رہا۔ البتہ چھری کانٹے سے کھانا یہ سنت نہیں ہے، اگر کوئی کھاتا ہے تو اس کو کہیں گناہ بھی نہیں پڑا، میں نے گناہ تو نہیں پڑا، مگر یہ لوگ کھاتے ہیں، اب مسلمان بھی کھا رہے ہیں شاید انہیں کی نقالی میں۔ جیسے پینٹ کا ایک معاملہ ہے، احکام میں تخفیف ہو جانا وہ الگ بات ہے، لیکن سیکھا تو انہیں سے خفیف ہو گئے نا، جی جی پینٹ کے فضیلت تو نہیں آ جائے گی۔ تب تو ایک کثیر مسلمانوں کی تعداد جو اس پر عمل کر رہی ہے، وہ بلکہ جب اس طرح کی باتیں سنیں گی تو وہ بدظن نہیں ہوگی، کہیں گے کیا مطلب یہ سننے والے بنے، جب سنیں گے تو بدظن کا ہوں گے؟ بدظن تو اب نماز کا بولو، داڑھی کا بولو، اور یعنی کہ بھائی یہ بس یہاں یار داڑھی رکھنی ہوگی، ہم فلا کام ناجائز کرتے ہیں یار، یہ ہم چھوڑ نہیں سکیں گے، یہاں جائیں گے تو یہ چھوڑنا پڑے گا، ان کو بولو تو یہ کتراتے ہیں، آتے نہیں ہیں۔ تو اب یہ کہ کیا بولنا چھوڑ دیں، تو چھری کانٹے جو ہیں ابھی مسلمانوں میں پینٹ کی طرح عام نہیں ہوئے، جتنی پینٹ زیادہ پینٹ عام ہو گئی، جب اتنا عام ہو جائیں گے تب۔ تو اب بھی پینٹ شرٹ کو ہم مطلب پسند تو نہیں کرتے، اب مدنی ماحول میں آنے والوں کی ایک تعداد جو پینٹ شرٹ ترک کر دیتی ہے۔ ابھی مذہبی طبقہ پینٹ نہیں پہنتا بابا، اگر آپ کوئی باہر کی مثال دے کہ باہر ممالک میں پہنا جاتا ہے تو باہر ممالک میں پہننے والوں کی ایک اپنی تعداد ہوگی، لیکن جنرلی طور پر اگر مذہبی طبقے کا دنیا بھر میں جائزہ لیا جائے، خواہ وہ کسی بھی ملک میں آپ چلے جائیں، تو ہم یہ نہیں کہیں گے کہ یہ مذہبی طبقہ جو کہلاتا ہے یہ پینٹ شرٹ کو اہمیت دیتا ہے یا اس کو وہ اس میں لے لیتا ہے۔
तो इसी तरह मजहबी तबका ये अगर मिसाल के तौर पर कि अगर किसी वजह से अगर चम्मच का भी इस्तेमाल कर लेना मगर कांटे का इस्तेमाल ना होने के बराबर है और चाकू का इस्तेमाल तो बिल्कुल ही ना होने के बराबर है मजहबी तबके में बिलखसूस। तो जैसे अमीर अली सूरत ने कुछ देर पहले टोपी की मिसाल दी थी शोराफा के हवाले से कि वो कौन सी टोपी है कौन सी टोपी नहीं, तो कहते ओलमा अगर ये पी के पहन कर निकलेंगे तो अजीब सा लगेगा। तो अगर अभी भी देखा जाए तो मुसलमानों की एक बड़ी तादाद है जिनमें कांटा राइज नहीं है, क्योंकि हमें तो सच्ची बात है कांटे निकालने चाहिए, फूलों को बसाना चाहिए। तुर्की टोपी देखी है किसी ने? तुर्की टोपी वो लाल यूं ऊपर पीछे दुम है ना, देखी है तस्वीर में, किसी को पहने देखा है? जी मगर वो पुराना हो गया अभी। जी कोसर बापा पुराना हो गया नहीं, अब कोई नहीं पहनता मेरा ख्याल, देखा नहीं है आजकल में कोई पहनता हो, अब इक्का दुक्का उसमें पीछे वो नहीं होता, वो फुंदना क्या बोलेंगे उसको, वो जो लटक रहा होता है ताओ चोटी टाइप का, अब वो खाली यूं होती है, ये नहीं पूरा वो कप दागों का लटक रहा होता था, ये पहले पहनते थे, अब ये अगर ये झुमके वाला पहन के निकले तो मेरे ख्याल आदमी रुक जाए देखने के लिए, यार कौन जा रहा है, तो ये कि अब इसको भी ना ही पहना जाए कि लोग हो सकता है बातें करें, ये नहीं कहूँगा कि लिबास शोहरत में आएगा कि नहीं, ये मुझे पता नहीं है, यानी ऐसा कि जिसकी तरफ लोग उंगश्त नुमाई करें उंगली उठाएं ऐसा लिबास पहनना, ये लिबास शोहरत लिखा है हज़रत ने इसको, तो इसलिए वो छुरी कांटा बाहर आ लिए कि इसका फैजान सुन्नत जिल्द अव्वल में तो लिखा है छुरी कांटों और चमचों के साथ खाना खिलाफ है सुन्नत, हमारे असलाफ चमचे के साथ खाने से परहेज करते थे क्योंकि सरकार मदीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से तीन उंगलियों के साथ खाना साबित है। हज़रत सैयदन इमाम इब्राहिम बाजूरी अलैहि रहमतुल्लाह कभी फरमाते हैं एक बार अब्बासी खलीफा मामूनुर रशीद के सामने चमचों के साथ खाना पेश किया गया, उस वक्त के काजीउल कुजा हजरत सैयदना इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया अल्लाह अज़्ज़ा वजल पारा 15 सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 70 में इरशाद फरमाता है वलकद करमना बनी आदम, तर्जमा कंजुल ईमान, और बेशक हमने औलाद आदम को इज्जत दी। ऐ खलीफा इस आयत करीमा की तफसीर में आपके दादा जान हज़रत सैयदना अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अनुमा फरमाते हैं हमने उनके लिए उंगलियां बनाई जिनसे वो खाना खाते हैं, तो उसने यानी मामूनुर रशीद ने उन चमचों को तर्क करके उंगलियों से खाया। वल्लाहु तआला अअलमु व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। पहले नंगे सर होना मायूब समझा जाता था, और मैं आपको मशवरा भी यही दूंगा कि नंगे सर वालों को टोकना भी नहीं, वरना आना ही बंद कर देंगे, आने दो इनको, हमारी मंदिर टोपियां पहनाना इमाम बनवाना नहीं है, अल्लाह ताला की बारगाह से बिछड़े हुओं को उस मिलाना है। सर सब्ज इस गुलजार के ये फूल ये अतार के, सर सब्ज इस गुलजार के ये फूल।